मजनू सिर्फ 30 सेकंड बचे, हमें ये बॉम्ब किसी भी हालत में डिफ्यूज करना ही पड़ेगा। हाँ भाई। लाल वाली कट ला। अच्छी। अबे मुंह क्या देख रहा है, वायर कट। नहीं भाई, अभी अगली छींक आने तक हमें वेट करना पड़ेगा, नहीं तो अशुभ माना जाता है। अबे वायर कट, 15 सेकंड बचे। भाई आप पहले छींक मारो। अब कहां से पिछवाड़े से छींक मारू क्या? वायर कट तेरी माँ का वायर कट।